राइट। कॉन्ग्रेचुलेशन लिखने के लिए तैयार रहें और आपकी टीम में नई नई पिनों के लिए तैयार हो जाएं। दोस्तों अभी मैं बुलाता हूं हर्षाबेन पटेल को, राइट, कि हर्षाबेन आप अनम्यूट हो जाए, आप अनम्यूट हो जाए और आपका रिजल्ट शेयर करें। आप कहां से हैं, क्या करते हैं बताएं और रिजल्ट शेयर करें। गुड मॉर्निंग सर, मेरी आवाज आ रही है? हाँ जी, हाँ जी, बढ़िया आ रही है आवाज। गुड मॉर्निंग, वेरी गुड मॉर्निंग। मॉर्निंग सर, पहले तो आपको थैंक यू बोलती हूँ कि मुझे इस मंच पे बोलने के लिए मौका दिया। जी। मैं रिजल्ट शेयर करने वाली हूँ खांसी के लिए। ओके। मेरी असिस्टेंट है। हाँ, आप कहां से हैं हर्षाबेन, क्या करते हैं बताएं। मैं सूरत में मोड़ा गांव से बोल रही हूँ। हाँ जी। नाम हर्षा पटेल है, हर्षा पटेल। और मैं एक ब्यूटिशियन हूँ और एक हाउसवाइफ भी हूँ। ओके। मेरा रिजल्ट है खांसी के लिए। मेरी असिस्टेंट को खांसी इतनी ज्यादा कि वो 2:30 बजे से सुबह तक वो सो नहीं सकती थी। ओहो। उनको रात में ही खांसी आती थी। वो 3 दिन से पार्लर में ही नहीं आई। मैंने पूछा कि तू क्यों नहीं आ रही है, तो खांसी इतना ज्यादा है कि मैं नहीं आ सकती मैम। फिर मैंने उसको सजेस्ट किया कि तू कुछ भी करके मेरे पास आ। तो मैंने खाली उसको 5 दिन के लिए गैनोडर्मा दी। अच्छा, गैनोडर्मा। हाँ, ओके। खाली गैनोडर्मा उनको बोला कि तू गर्म पानी में डाल के पी लेने का। कितना कितना दिया था? एक ही 5 दिन का, खाली 5 गैनोडर्मा। अच्छा, सुबह में सिर्फ एक उनको 2 टाइम दिया था, पर उन्होंने खाली एक ही टाइम लिया था। अच्छा, सुबह में लिया था? हाँ, सुबह में लिया था। ओके। गर्म पानी के साथ? गर्म पानी में डाल के उसको गिलास में रखा था। ओके, गर्म पानी के साथ लिया था, सुबह में सिर्फ एक। ओके। हाँ, एक ही दिया था। उनको 2 ही दिन में इतना फर्क हो गया कि वो बोल रही थी कि मैम मेरी खांसी तो चली ही गई, जैसे जादू की तरह चली गई। बहुत बढ़िया। वो इतनी खुश हो गई कि मेरे से बोलने लगी कि मैं पहले आती तो कितनी अच्छी हो जाती। वो सुसाइड करने के लिए बोल रही थी कि मेरे को इतनी खांसी थी कि मैं कहीं मर जाऊं, ऐसा सोच रही थी वो। ओहो, अच्छा अच्छा। खाली गैनोडर्मा से ही उनको खांसी चली गई। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हर्षाबेन, कैसी फीलिंग आ रही है आपको कि जो आपके असिस्टेंट की खांसी इतनी खराब थी, खांसी जो कंटाल गई थी, राइट, तो गैनोडर्मा से आपने सही की, कैसी फीलिंग आ रही है बताए। बहुत अच्छी फीलिंग आ रही है। वो भी इतनी खुश है। मैंने उनको अभी बुलाया था पर वो नहीं आ पाई। उनका बच्चे के स्कूल के हिसाब से बोली मैं नहीं आ सकती मैम, आप बोल लीजिएगा। अच्छा, बराबर, राइट। बहुत बहुत धन्यवाद हर्षाबेन। और हाँ जी, इतनी मस्त है ना अपनी सप्लीमेंट्री के, पूछो मत। इतना जादू की तरह वो काम करती है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट लेती है वो। यस यस। क्या गोल है हर्षाबेन बताए। गोल्ड मेरा अगले महीने ही गोल्ड जाना है, क्योंकि मुझे अमेरिका जो जाना है। अच्छा, वेरी गुड, वेरी नाइस, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। और यही महीने आपने तो सिल्वर फिनिश किया ना, कल ही सिल्वर फिनिश किया शायद। मेरा सिल्वर कल ही, आज ही हुआ है मेरा। अच्छा, सिल्वर फिनिश हो गया आपका, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। कॉन्ग्रेचुलेशन आपको, राइट, कि हर्षाबेन ने सिल्वर फिनिश कर दिया। आप लोगों का आशीर्वाद, वसंत सर, मेरा अपलाइन प्रियांक सर, सबका आशीर्वाद की वजह से मैं यहाँ तक पहुंची हूँ। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। बस अभी, हाँ जी, हाँ जी। और आगे जाऊंगी, गोल्ड बन के फटाफट गोल्ड बन जाऊं तो मैं फटाफट अमेरिका पहुंच जाऊं ना। यस बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, राइट। बस तो नेक्स्ट मंथ गोल की तैयारी करें और बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं हमारी आपके साथ। और जो भी नई पिनें आ रही हैं, राइट, तो ध्यान रहे दिसंबर महीने की पिन और जनवरी महीने की पिन, राइट, जो भी ब्रॉन्ज डायरेक्टर से अबाव हैं, ये लोगों को हम अपने घर पे बुलाएंगे बहुत नजदीक। ये जनवरी का फिनिश हो जाएगा। हेलो सर। हाँ जी, सर। हाँ, गुड मॉर्निंग। मैं नवीन पटेल, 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 मैं नवीन
सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इस मौके पर हम लोगों को आज बात करने का जो मौका मिला उससे हम लोग बहुत खुश है, और जो अभी जो रिजल्ट शेयर किया उससे भी हम बहुत खुश है कि हम लोग एक समाज में एक डॉक्टर की तरह से काम कर रहे हैं। यस, बहुत बेहतरीन, बराबर है सर। आपका, कल्पेश सर का, सर वसंत सर का, भावेश सर का और प्रियंक पटेल का बहुत बहुत धन्यवाद चाहते हैं। यस यस यस, सभी अपलाइनों का सहयोग होता है तब जाके ही कुछ बन पाते हैं। ओके सर, थैंक यू। यस यस, ओके, बहुत बहुत धन्यवाद। और आप यहाँ से बहुत आगे बढ़े, आपका जल्दी गोल फिनिश करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों की ऐसी मदद करें, ऐसी शुभकामनाएं हमारी आपके साथ हैं। राइट दोस्तों, देखिए खांसी में सिर्फ गैनोडर्मा, राइट, एक सप्लीमेंट का बेहतरीन रिजल्ट है।